हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं क्रिस्पी कॉर्न। और इसके लिए हमने लिए हैं ये कॉर्न और एक बड़ा कप ले रहे हैं हम चावलों का आटा। एक छोटा कप ले रहे हैं हम अरारोट। 1 टीस्पून लिया है हमने ब्लैक पेपर पाउडर और 1 टीस्पून लिया है हमने नमक। सबसे पहले हम अपने कॉर्न को बॉईल करेंगे। अब हम इसे इसमें डाल देंगे। इसे हम 3 या 4 विसल लगवाएंगे। कॉर्न हमारे बॉईल हो गए हैं। अब इनको हम मलमल के कपड़े में बिल्कुल ड्राई कर लेंगे। खुश्क कर लेंगे इन्हें। और इनको हम बर्तन में डाल लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे चावलों का आटा और ये हमारा नमक और ब्लैक पेपर पाउडर। अरारोट। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। अब इसमें डाल रहे हैं हम एक अंडा। इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह। इसके बाद फ्रेंड्स इसे हम फ्राई करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स हम इसे फ्राई करेंगे। ऑयल हमारा गर्म है। अब डाल रहे हैं हम अपने कॉर्न। फ्रेंड्स हमारे ये क्रिस्पी कॉर्न तैयार हैं। इसे अब हम निकाल लेंगे। टिश्यू पेपर पर निकाल रहे हैं। इस पर डाल रहे हैं हम 2 पिंच नमक और 1 पिंच डाल रहे हैं हम चाट मसाला। 1 छोटी पिंच डाल रहे हैं हम रेड चिली पाउडर और ये थोड़ा सा लेमन। और ये हमारे क्रिस्पी कॉर्न तैयार है। इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स हमारे ये क्रिस्पी कॉर्न तैयार हैं बिल्कुल।